देरी की, इसको ऑन करते हैं। इसके ऊपर पन्नी है, इसको हटा लेते हैं और चमचमाता हुआ लेज़र प्रोजेक्शन यहाँ पर, कीबोर्ड यहाँ पर तैयार है। आई थिंक इसमें से कुछ निकलेगा मेरे हिसाब से। इधर एक लाइटिंग सी है, नहीं लाइटिंग तो यहाँ पर भी है। आई डोंट नो ये कैमरा है या सेंसर है, मुझे लगता है ये कैमरा है, ये सेंसर्स हैं इसके, और यहाँ से शायद लाइट निकलेगी। आई डोंट नो। ऑन करते हैं अगर इसमें बैटरी है कि नहीं है, ज़रा देखते हैं। गाइस ऑन हो गया, अरे कीबोर्ड ही बन गया। ओ तेरी भाई साहब, कीबोर्ड बन गया। लाइट्स ऑफ करो, लाइट्स ऑफ करो। तो गाइस यहाँ पर अंधेरा हो चुका है और अब मैं इसको ऑन करने वाला हूँ। ये लो, अरे ये पीछे बन गया। गाइस भाई साहब, आप लोग देखो कि यहाँ पर जो पूरा प्रॉपर कीबोर्ड है वो आ चुका है। इसका साइज अगर मैं आपको दिखाऊं, अरे कुछ क्लिक हुआ है क्या? गाइस देखो, ये मेरा हाथ है, मेरे हाथ से भी बड़ा साइज हो गया। और बड़ा करना है तो कहीं ऊंची जगह पर रख दो। अरे यार गाइस, ये तो सच्ची में मस्त है। इसके डब्बे पर रख देता हूँ। ये देखो भाई साहब,